और दिए के बोल और कर लेते नहीं अच्छा तो पता ए लड़का ए बबुआ देखो नमस्ते चाचा जी तनी कपड़ा में आजा डाला मसा और झंडा मददरी के माई देखा था वो सही कमाई ना बेटी को तो अकेले सीखे के चाहिए औरत कह दिया का अनंत भैया हाँ हाँ रेडी रहो तो हम रेडी रहो कि ढेर दिन सहनी अपना कि ढेर दिन सहनी अपना हाथ सहन जात जात कि माई रे मराद मरले और मोली के मारबा और पगला के कह दिया बहुत मार मारता रे माई कहाँ कहाँ मारता है पतियों भूला जब तो तहन से कहता कि ढेर दिन सहनी अपना ढेर दिन सहनी अपना ढेर दिन सहनी अपना कहल जात जारबा माई रे मराद मरले मोली के मारबा माई रे
अच्छा पूर्व पंचायत रसौली मालिया संतोष भैया का छोटका भाई। हाँ हाँ भैया सब सुना तो वहाँ तो तब से हजारों हजार को पुरस्कार हला शिवाज के चाना कह दिया कलंदर भैया कफनी लगा के लागे आवो चाहिए